कुछ वक्त पहले ही हमने आपको खबर दी थी कि बॉलीवुड के ग्रेट गॉड ऋतिक रोशन स्पेन में आईफा अटेंड करने उनके दोनों बच्चों रिरान और रितान के साथ रवाना हो चुके हैं। और अब ऋतिक का इन दोनों बच्चों के साथ एक पिक सामने आया है जिसमें ऋतिक स्पेन के किसी सुपरमार्केट में बच्चों के साथ शॉपिंग कर रहे हैं। इस पिक में ऋतिक का उनके दोनों बच्चों के प्रति डिवोशन और कमिटमेंट साफ देखा जा सकता है। एंड फॉर श्योर हम तो बस इस साल होने जा रहे आईफा में ऋतिक के डांस का वेट कर रहे हैं। ऐसी और गॉसिप और कंट्रोवर्सीज की ताज़ा जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें द बॉम्बे टाइम्स चैनल।